Videocon 6 kg Digi Atlantic Eco washing machine. परेशान हो गया मेरे से ना? नहीं हुआ। फैन का बटन यही है ना? अच्छा गैस चल रहा है। हाँ रहने दो तो दिक्कत होगा। जो अच्छा मैकेनिक और अच्छा काम करने वाला रहता है ना, उसके लिए इंतजार करना ही पड़ता है और करना चाहिए। क्योंकि मैकेनिक तो बहुत है, लेकिन नॉलेज नहीं रहता है। हाँ सही है कि नहीं? वो तो बात 100% सही है आपका। और आप मेरे ख्याल से तमिल है। नहीं मैं साउथ इंडियन, केरला का हूँ मैं। अच्छा केरला। हाँ कि तमिल है क्या? नहीं तमिल अलग हो गया। मलयालम। हैदराबाद। हाँ हैदराबाद आंध्रा के हो? मैं केरला का हूँ मैं। अच्छा मलयालम पता नहीं क्या? मलयालम। हाँ वैसा। एक घंटे में हो जाएगा? हाँ 1 घंटा जाएगा। जितना जल्दी उतना जल्दी कर दूंगा मैं। अब कितने जाने का, कितने बजे? 4 बजे 6 बजे जाओगे ना आप तो? हाँ तब तक आराम, 1 घंटा आराम भी करोगे आप। वॉश हो रहा है मगर आवाज़ आ रहा है। आवाज़ बढ़ रहा है।
मैं क्या बोल रहा हूँ, बोलिए। ये जो ये है माइक्रोवन। माइक्रोवेव, हाँ ये ना यूज ही नहीं करता, तो उसको बेच देना था मुझे। तो फिर आपने खरीदे थे या किसने आपको दिया था? कोई गिफ्ट था। कितना साल हो गया उसको? काफी साल हो गया, 10 साल हुआ या 9 तो साल। यूज़ किए ना 10 साल में, जगह आपका वेस्टेज हो रहा है फालतू का। कितने तक जाएगा? कौन सा कंपनी का है? बजाज का। देखना पड़ेगा। उधर मुंह है क्या उसका? ओके। ओके आप जरूर हो गए। देखना है। मुझे देखिए ओल्ड मॉडल है ना ये, इसके दिक्कत है। ट्राई करता हूँ मैं। भांडे वगैरह कुछ रहते नहीं इसके, बर्तन वो भी है। हाँ अब यूज तो कर ही नहीं रहे तो रख के क्या करेंगे? मतलब नहीं, हाँ जगह ब्लॉक होता है। जैसा का वैसा ही है। एक्चुअली ये फूड खाना ही नहीं चाहिए इसमें। इसके लिए आप नहीं खाते ना? मैं बहुत जन खाते हैं। बहुत जन तो पानी उबाल के भी नहीं पीते। तो स्कूल में बताया गया दारू पीना और पानी उबाल के नहीं पीना एक जैसा ही है। अभी आपके केरला के सब ये है इसका गियर बॉक्स जो वॉश के टाइम आवाज आ रहा था। ये है इस ऑडियोकॉन गियर बॉक्स जो कि खराब है। वॉश के टाइम आवाज आता है, स्पिन के टाइम चलता है बराबर। ये है इसका हब जो तोड़ के निकालना पड़ा। बोले गियर बॉक्स जाम होने की वजह से ये सब पकड़ लेता है, तो इसको तोड़ने के बाद ही खुलता है। और चेक नट भी तोड़ना पड़ा हमको, सब तोड़ने के बाद ही नया डालना पड़ा। ये तो सेकेंड हैंड आएगा, नया नहीं आएगा। वीडियोकॉन के सामान कुछ अवेलेबल है, कुछ अवेलेबल नहीं है, तो जूना मशीन से निकाल के डालना पड़ता है। थैंक यू वॉचिंग वीडियो। मैं रोज आपकी फिल्में देखता हूँ साउथ की। हाँ, आधी आधी तो भी क्यों ना हो, लेकिन देखता जरूर हूँ। किसी को पसंद है, किसी को पसंद नहीं है। नहीं नहीं, अरे अच्छा स्टोरी रहता है। बहुत अच्छा स्टोरी रहता है। हिंदी फिल्मों से तो बहुत अच्छी स्टोरी लिखते हैं। अभी और क्या चीज चुना हो गया है इसके अंदर? कोई नहीं ना? अभी तो फिलहाल सब मशीन चल रहा है। आपका बॉडी अच्छा है, ये बॉडी अच्छा है, पीसीबी वर्क कर रहा है, मोटर वर्क कर रहा है, इनलेट वर्क कर रहा है, ड्रेन मोटर वर्क कर रहा है, सब वर्क कर रहा है। कितने साल से? मतलब मैं वो जूना मशीन है, और 2007 में 6 में लिया। 2007 में भी लिया है तो भी 14 साल तो हो गया ना।
साथ में प्रिंटर भी गिफ्ट मिला। इसके साथ में हाँ आपको सबमर्सिबल तो गिफ्ट ही दिया लगता है। और बड़ा लो बोल रहे थे। बोला बड़ा नहीं, मेरे को छोटा ही चाहिए। हाँ बोला बड़े में वॉश होता है, छोटे में वॉश नहीं होता है क्या? अपने को धोना पड़ता है क्या? बोले नहीं होता है। नहीं किसी के में जब जैसे कि 10 जन 12 जन रहते हैं ना, इसको फिर 10 किलो 12 किलो जैसा आएगा वैसा। लोग का कपड़ा ज़्यादा हो जाता है। उसको लगा कि आपके जब फैमिली में ज़्यादा रहेगा, इसके बोला बड़ा लो करके। अब मेरे फैमिली में कितने जन मुझे मालूम है ना, 4 जन है, 3 जन है, 2 जन है, वैसा सामने वाले को मालूम नहीं पड़ेगा। ठीक है, हो गया आपका मिशन। हो गया ना? आवाज़ नहीं आ रही ना? वही तो प्रॉब्लम है। आवाज़ चाहिए आपको। अभी ओके होने के बाद भी आप लोग फ़ोन परेशान करते हैं, और नहीं ओके होगा तो भी परेशान करते हैं। तो गियर बॉक्स चेंज कर दिया गया है, अभी आवाज़ नहीं आ रहा, अब चल रहा प्रॉपरली। इसको चेंज करने, गियर बॉक्स चेंज करने के लिए इसका हब तोड़ना पड़ा, चेक नट तोड़ना पड़ा, उसके बाद ओके हो चुका।